मेरा नाम विभूति भटनागर है और जिन लोगों को सांस फूलने की बीमारी होती है या जिनके लंग्स कमज़ोर हैं उनके लिए मैं एक प्राणायाम लेके आई हूँ जिसका नाम है प्राणाकर्षण प्राणायाम। और प्राणाकर्षण प्राणायाम कैसे करते हैं? दोनों नॉस्ट्रिल से हम सांस लेते हैं, गहरी लंबी सांस लेंगे, पहले थोड़ा सा रोकेंगे और धीरे धीरे छोड़ेंगे। फिर से गहरी लंबी सांस लेंगे, थोड़ा सा रोकेंगे और फिर धीरे धीरे छोड़ेंगे। और इस प्राणायाम की लगातार प्रैक्टिस से हमारे लंग्स जो होते हैं स्ट्रांग होते हैं और जो सांस फूलने की बीमारी होती है वो समाप्त होती है। धन्यवाद।